بسم الله الرحمن الرحيم صلوات پڑھیں محمد وعلى سیدہ اقبال فاطمہ بنت سید ولی حسن سید محمود اقبال ابن سید محمد جواد سیدہ فاطمہ بنت سید اشتیاق حسین احمد مولوی صاحب اور حاضرین کے مرمین شدہ ملت الافریت سب کو یاد کرتے ہوئے سورۃ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم صلى الله عليه محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد بسم الله کتاب المجید وفرقان الحمید وقوله الحق
وهو صف الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. صلى الله عليه محمد وعلى محمد. دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کی عبادتوں کو عزاداریوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور جس مقصد زندگی کی وجہ سے یہ مجالس رکھی جاتی ہیں مقاصد میں بھی ہم سب کو کامیابی عطا فرما دے. انسان قید ہے زمان اور مکان کے اندر، ہم نہ زمان سے بھاگ سکتے ہیں نہ مکان سے بھاگ سکتے ہیں. کبھی امام نے فرمایا الامر بین الامرین، اس دنیا کا تو قیدی ہے اور اس قید سے تو کبھی بھاگ نہیں سکتا، لیکن اس قید کے اندر تجھے اختیار دیا گیا کہ تو کرتا کیا ہے. مثلا رات کے اس پہر میں، اس مقام میں کسی نے آپ کو مجبور نہیں کیا کہ آپ آئیں، یہ آپ کا اختیار تھا کہ آپ اس جگہ پہ جمع ہوئے. کسی سلیکشن اور اختیار کو خدا برکھے گا. کوئی انسان اختیار سلیکشن یہ کرتا ہے کہ مثلاً میں رات کے اس پہر میں کسی گناہ کی محفل میں چلا جاؤں، تو اس کا اختیار ہے. اسی سلیکشن کی بنیاد پہ انسان کو جزا بھی دی جائے گی، سزا بھی دی جائے گی، یہ تو سب کو پتہ ہے، کوئی نئی بات نہیں کر رہا آپ کے سامنے. لیکن سوال یہ ہے کہ جب میں کسی چیز کو سلیکٹ کرتا ہوں تو میرے سلیکٹ کرنے کے پیچھے ایسا کیا ہے کہ میں اس کو چنتا ہوں اور اس کو نہیں چنتا. اس رات کے اس پہر میں آپ لوگ مجلس میں آئے، کئی ایسے ہوں گے جو گیم کھیل رہے ہوں گے، کئی ایسے ہوں گے جو ٹی وی سیریل دیکھ رہے ہوں گے، کئی ایسے ہوں گے جو ہوٹل پہ بیٹھ کے چائے پی رہے ہوں گے. تو اس کی سلیکشن چائے پینا کیوں ہے اور آپ کی سلیکشن مجلس میں آنا کیوں ہے؟ اس بنیاد پہ خدا بندوں کو پرکھے گا کہ جس انسان نے بہترین سلیکشن کی خدا اسے جزا دیتا ہے. اب یہ بہترین سلیکشن کیوں کرتا ہے؟ خدا کے یہاں معیار نہ حسب ہے نہ نسب ہے، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. خدا یہ نہیں دیکھتا فلاں نبی کا بیٹا تھا، فلاں نبی کا رشتہ دار تھا، فلاں نبی کا ساتھی تھا، نہیں. اللہ کے معیار ہے ہی نہیں. اللہ کے معیار یہ ہے کہ اس کی سلیکشن کیسی تھی اور یہ سلیکشن کس بنیاد پہ کرتا ہے. یہ ساری سلیکشنز ہوتی ہیں اس برین سے. یہ برین آپ کو آرڈر دیتا ہے، آپ اس کو اپلائی کرتے ہو، لیکن سوال یہ آرڈر ایسے تو نہیں دیتا، میرے سامنے چار چیزیں ہیں، میں اس چیز کو چنتا ہوں، فلاں اس چیز کو چنتا ہے، اس کے چننے میں، اس کے اختیار کرنے میں کس چیز کا ہاتھ ہے؟ فرمایا اس میں ہاتھ ہے اس انفارمیشن کا جو آپ کے برین کے اندر ہے. اسی انفارمیشن کی بنیاد پہ کوئی مولانا بنتا ہے. آج میں ممبر پر ہوں، آپ زمین پر ہیں، کیوں؟ کیا میری زبان آپ سے زیادہ چلتی ہے یا میری نظریں آپ سے زیادہ تیز ہیں؟ ایسا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. انفارمیشن کی بنیاد پہ آپ نے مجھے ممبر پہ بٹھایا اور آپ نے یہ سمجھا کہ ہمیں انفارمیشن لینی ہے تو آپ نیچے بیٹھ گئے. اسی انفارمیشن کی بنیاد پہ کوئی ڈاکٹر بنتا ہے، کوئی انجینئر بنتا ہے. اسی انفارمیشن کی بنیاد پہ کوئی مومن بنتا ہے، کوئی امیر المومنین بنتا ہے. اگر انسان عقل سے سوچے، عزت کیوں انسان کو ملی؟ کوئی کہے کہ میری عزت اس لیے ہے کیونکہ میرے دو ہاتھ ہیں، میرے دو پاؤں ہیں، میری دو آنکھیں ہیں. نہیں، انسان تو غلط فہمی میں ہے. زمانے والوں کی نگاہوں میں شاید عزت یہ ہو، وہ گول میڈل شاید اس کو دیتے ہوں کہ بھائی اس نے 220 کلو کا وزن اٹھا لیا، لہذا یہ گول میڈل لے گا. اہل بیت اور خدا ایسے بندوں پہ ہنستا ہے کہ اگر تو 220 کلو کا وزن اٹھائے تو گدھا تو اس سے زیادہ اٹھائے. تیری ارزش اور قیمت تو یہ ہے ہی نہیں. سبحان اللہ، سبحان اللہ.
बट क्योंकि हम मटेरियल लोग हैं ना, तो मटेरियल चीजें हमें ज्यादा अट्रैक्ट करती हैं, अट्रैक्शन ज्यादा होती है उनमें। हुस्न जल्दी अट्रैक्ट करता है, डोले शोले बहुत जल्दी हमें अट्रैक्ट करते हैं क्योंकि हम मटेरियल हैं। और इसकी जिंदा दलील आए कि हम एक बंदा सिगरेट पिए और फेफड़े खराब हो जाएं तब सिगरेट छोड़ता है, उससे पहले नहीं छोड़ता। जब तक शुगर ना हो जाए मीठा नहीं छोड़ते, जब तक दिल की नसें बंद ना हो जाएं तब तक हम गोश्त खाना नहीं छोड़ते। क्यों? क्योंकि हम मटेरियल हैं। जब तक महसूस नहीं करेंगे तब तक चीजों को छोड़ते नहीं है। ये इंसान का वजूद ही ऐसा है। लेकिन अल्लाह इन मटेरियल चीजों को नहीं देखता। कि अगर ऐसा होता ज्यादा वजन उठाने पे इज्जत देनी होती तो हाथी को ज्यादा इज्जत देता, ऊंट को ज्यादा इज्जत देता। वो जिस्मन भी तुझसे ताकतवर है। खुलिकल इंसान ज़ईफ़ा, मैंने तुझे ज़ईफ बनाया, तू सर्दी के लिए जैकेट पहनता है, गर्मी के लिए एसी बनाता है, सफर के लिए गाड़ियां बनाता है, और बीमार हो जाता है तो तुमने इतनी बड़ी बड़ी हॉस्पिटलें बना दी। लेकिन ये बता, गधे के लिए है कोई हॉस्पिटल? भैंस के लिए है कोई हॉस्पिटल? वो कौन से जैकेट कौन से कपड़े पहनते? उसका जिस्म कवी और ताकतवर है। इंसान नाज जिस्म पे ना कर, क्योंकि मैंने तुझे ज़ईफ बनाया है। लेकिन इस तमाम तर ज़ईफ के बावजूद मैंने पूरी कायनात को तेरे इख्तियार में दिया कि तू लोहे को इसी जमीन से निकाल कर जहाज में बदलता है और मेरी हवाओं को चीरता हुआ जाता है। इतना बड़ा हाथी, इतना बड़ा ऊंट, लेकिन तुझ जैसे ज़ईफ इंसान के कंट्रोल में होता है। तेरी छड़ी का इशारा और वो कभी दाएं जा रहा है कभी बाएं जा रहा है। तू जानता है कि मैंने तुझे इतना पावर क्यों दिया? तू जानता है कि तू इतना ताकतवर क्यों बना? जिस्म की वजह से नहीं। जिस्म पे नाज न करना। अरे खुदा मेरी ताकत किस लिए है? फरमाया मैंने तुझे अशरफुल मखलूकात जिस्म की वजह से नहीं बनाया। अगर सूंघने पे नाज है तो कुत्ता तुझसे ज्यादा सूंघे, अगर देखने पर नाज है तो बिल्ली की आंखें और चील की आंखें तुझसे ज्यादा तेज हैं, अगर तू खाने पे नाज करता है कि मैं 10-10 रोटियां खा जाता हूं तो भैंस तुझसे ज्यादा खाती है। किन चीजों पे तू नाज कर रहा है? तेरी कदर और कीमत किसी और चीज की वजह से। खुदा वो क्या है? फरमाया वो तेरा ब्रेन है, जिसकी वजह से तू अशरफुल मखलूकात है। ये असल ये चीज है। वही बंदा जहन्नुम में जाएगा जो इस पे जुल्म करेगा, ना कि किसी और चीज पे। अगर तुमने इसकी कीमत और कदर को ना जाना तभी खुदा गजबनाक होता है। किस चीज पर? हाथों को झुकाओ नहीं, कदमों को झुकाओ नहीं। जिस चीज की वजह से तू अजीम बना, अगर इसी माथे को मेरे अलावा किसी के सामने झुकाओगे, यही वो कीमती चीज है जो मैंने तुझे अता की थी। इस अजीम ब्रेन को किसी अजीम रब के सामने तुझे झुकाना है, किसी एरे गेरे के सामने नहीं झुकाना। तो इंसान की कीमत है इस ब्रेन की वजह से, और हम जो कुछ भी हैं इसकी वजह से। सुन्नी सुन्नी है तो अपने ब्रेन की वजह से, शिया शिया है तो अपने ब्रेन की वजह से। जब तू पैदा हुआ इतना दिमाग इंफॉर्मेशन से खाली था। कुछ इंफॉर्मेशन मैंने इसमें बिल्टन डाल दी थी, जिसको हम कहते हैं अक्ल तबाई। एक बच्चा पैदा होते इंटेलिजेंट होता है, कुछ बच्चे डल होते हैं। ये अक्ल तबाई थी जो मैंने तुझे अदा की। मोहब्बत अपनी माँ से मैंने पैदा होते ही तेरे अंदर डाल दी। जुल्म से नफरत, सखावत से मोहब्बत, ये सारे जज्बात मैंने तुम्हारी फितरत में डाल दिए थे। लेकिन कुछ चीजें मैंने तेरे इख्तियार पे छोड़ी ताकि तू उन्हें खुद हासिल करे, और जो तू हासिल करेगा उसी से ये तेरी अक्ल इंप्रूव होती जाएगी, तेरा वजूद इंप्रूव हो, जिसको अक्ल समाई कहते हैं, यानी लिसनिंग पावर। लिसनिंग पावर से तू अपनी अक्ल को, या रीडिंग पावर से तू अपनी अक्ल को मजबूत करेगा। अब ये तेरे इख्तियार में है कि तू कौन सी इंफॉर्मेशन अपने जहन में डालता है। जैसी इंफॉर्मेशन डालेगा वैसा तेरा अकीदा बनेगा। भाई एक ही शख्स है यजीद, शिया लानत भेजते हैं, सुन्नी भी भेजते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो उसको भी रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं।
सवाल ये नहीं वो क्यों कह रहे हैं, वो एक अलग बहस, मैं उसमें जाना ही नहीं चाह रहा। वो इसलिए कह रहा है क्योंकि उसके जहन में इंफॉर्मेशन गलत है। जब इंफॉर्मेशन गलत हो तो इंसान के एक्शन भी गलत होते हैं। मेरी बॉडी के जितने भी एक्शंस हैं उसका मेयार मेरी इंफॉर्मेशन है। तो अगर मुझे किसी के एक्शंस को बदलना है तो उसकी इंफॉर्मेशन को बदलना होगा। ये तरीका नहीं है तबलीग का, कोई अंदर से बाहर से अंदर आए और मैं लानत भेजना शुरू कर दूं, किसी सैयदा के कातिल के नाम लेके लानत भेजना शुरू कर दूं, वो गुस्से में आएगा। बिल्कुल लॉजिकल बात है। अगर किसी का बाप शराबी भी हो ना, उसके मुंह पे कहो तेरा बाप शराबी है, गुस्सा करेगा वो। तो मुझे करना क्या है, क्योंकि उसकी जो इंफॉर्मेशन उसके जहन में वो एक रॉन्ग इंफॉर्मेशन है। अब उसी इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे उसके एहसासात बने, उसका अकीदा बना, अब उसके एक्शंस बने। अब मुझे करना क्या है, मुझे उसकी इंफॉर्मेशन को बदलना है। जब मैं इंफॉर्मेशन को बदलूंगा तो ऑटोमेटिकली उसके एक्शंस बदल जाएंगे। कई लोग ऐसे आपको मिलेंगे जो पहले शिया नहीं थे, कहते थे मातम भी बिदअत है, गिरिया भी बिदअत है, और जब शिया बन गए सारे बिदअत वाले काम खुद करने लगे। भैया पहले तो कहते थे बिदअत, अब क्यों कर रहे हो, का मेरी इंफॉर्मेशन बदल गई। जब इंफॉर्मेशन बदल गई, एहसासात बदल गए, एहसासात बदल गए तो उसकी रफ्तार और उसकी हरकत भी बदल जाती है। अहले बैत बेसिक काम करते थे, लोगों की इंफॉर्मेशन को बदलते थे। सबसे बड़ी ताकत जो खुदा ने इंसान को दी ये ब्रेन है। तभी फरमाया जब बच्चा पैदा होता है तो उसका ब्रेन सफेद कागज की होता तरह होता है, जो तुम्हारे दिल में आए उसमें लिखो, जैसा लिखोगे बच्चा वैसा रिएक्ट करेगा। अगर आप सैयदा की मुसीबत को सुन के रोते हैं, क्यों, क्योंकि एक बेसिक इंफॉर्मेशन आपके माइंड में है। इसी इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर कोई डॉक्टर है, कोई सुन्नी है, कोई शिया है, कोई बरेलवी है, कोई हनफी है, ये तो बात क्लियर हो गई। लेकिन सवाल यह है कि मुझे जो अशरफुल मखलूकात बना इस ब्रेन की वजह से, और जिस ब्रेन को इस्तेमाल करके मैंने दुनिया में टेक्नोलॉजीज बनाई, सब कुछ किया, लेकिन सवाल यह है कि जो इतना अजीम ब्रेन है जिसकी वजह से मैं इंसान बना, बर्तरी मिली तमाम तर मखलूकात पे, अब उस इसमें मुझे इंफॉर्मेशन कौन सी डालनी है, ये सवाल है। तो भी फरमाए आबाओ अजदाद के दीन पर न चलो, क्योंकि वो गलती पे हो सकते हैं। माशरती अकदार और अध्यान पे न चलो, क्योंकि माशरा भी गलती पे हो सकता है। मैंने तुझे वजूद में अकल दी, ये पावर दिया, इस अकल से सोचो कि जो तू कर रहा है वो सही है कि नहीं है। खुदाया कोई मेयार कोई पैमाना का घबराओ नहीं, मैंने सारे मेयार और पैमाने तुझे दिए हैं। छोटी सी मिसाल दे रहा हूं, बहुत मैंने मिसाल दी इस साल ये, कई वालदेन ने शिकायत की कि हमारे बच्चे कहते हैं कि आप हमें क्यों इंफेसाइज करते हो कि हम नमाज पढ़ें, रोज़ा रखें। बाल बच्चियां कहती हैं क्यों इंफेसाइज करते हो हिजाब करें। भाई आपने पैदा किया, खिलाया, आपकी ड्यूटी थी, हम आपके बच्चे थे, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि हम आपकी हर बात को माने। फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे नमाज़ सही नहीं लगती, रोज़ा सही नहीं लगता, मैं नहीं रखना चाहता। तो ये मुआशरा इतनी तेज़ी से बढ़ रहा है, ये जो नस्ल है वो क्वेश्चन करना शुरू कर रही है। पहले वो माशरा था कि बच्चे पूछते नहीं थे, लेकिन आज सवालात इनके जहन में पैदा होते हैं, पूछते हैं। तो इसलिए ये मिसाल दे रहा हूं ताकि आप समझो। यूके में एक शख्स कहता है कि मैंने खातून अंग्रेज को देखा, वो उसकी गोद में उसका बच्चा था, तो वो खातून बुक पढ़ रही थी तो बच्चा भी बुक पढ़ रहा था। तो कहता मैं परेशान हूं, अपने बच्चों को कह कह कर थक गए, ये किताब नहीं पढ़ते, और अंग्रेज का बच्चा, माँ भी पढ़ रही है तो बच्चा पढ़ रहा है। कहता मैं आगे बढ़ा, उस खातून से पूछूं तुमने ऐसा क्या किया। तो हमारे यहाँ सिंपली ये कहा जाता है मौलाना कोई दुआ दें बच्चा ये हो जाए, दुआ दें बच्चा बोल जाए। ये कोई फक्की तो नहीं है कि आपको पिला दें पेट का दर्द ख़त्म हो जाए, इसका ताल्लुक ब्रेन से है। ये फक्कियों से ठीक नहीं होता, इसकी पूरी प्रॉपर ट्रेनिंग होती है। तो खातून से कहा आपने ऐसा क्या किया कि आप भी बुक पढ़ रही हैं, छोटा सा बच्चा बुक पढ़ रहा है। तो खातून ने कहा दे डोंट लिसन, वो सुनते नहीं है, बच्चे सुनते नहीं है, बच्चे देखते हैं।
अगर बच्चे को सिखाना है तो पहले खुद करो, बच्चा देखेगा फिर सीखेगा। इसका मतलब तरबियत में सबसे ज्यादा जो असर है यानी 1 to 7 years आपका बच्चा देख क्या रहा है। माँ बाप को काम होता है, ज्यादा बिजी होते हैं, पर्सनल एक्टिविटीज होती है, बच्चे को मोबाइल देते हैं, तो कर जो कर, एक घंटा हमें छोड़ दे। हा? तो मैं एक घंटा इसको क्या दिखा रहा हूं, 24 hours में मेरा बच्चा देख क्या रहा है, जो देखेगा वो करेगा। तो ये वही बनता है जो तू इसे बनाता है, फिर बड़ा हो जाए तो इतराज ना करना। यही मिसाल है कि बच्चे सवाल करते हैं, तो पहले तो इसके जहन में माइंड में एक चीज को क्लियर करना चाहिए, मेरा वजूद दुनिया में आया, मैं पैदा हुआ बड़ा हुआ। अच्छा, इसको कहो कि आप छोटी सी छोटी दुकान पर चले जाएं, एक मोबाइल ले लें, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ आप लेते हो, सैमसंग की, ओप्पो की, किसी भी एप्पल की, आईफोन की, कोई टीवी ले लिया, कोई इलेक्ट्रॉनिक मशीन ले ली, जब न्यू मशीन लेकर आप घर आते हो, बॉक्स खोलते हो, खोलने के बाद उसके अंदर एक गाइड बुक होती है। तो अकल की बात कर रहा हूँ, आपने मोबाइल खोला सैमसंग का, साथ में गाइड बुक है और एक गारंटी कार्ड है। तो आप कह सकते हो ना कंपनी वालों को कि भाई आप कौन होते हो मुझे गाइड बुक देने वाले, मोबाइल मैंने खरीदा, मोबाइल मेरा, मैं आपकी बातों को क्यों सुनूं? तो कंपनी कहेगी हाँ किबला आप सही कह रहे हो, खरीदा आपने, तोड़ो रखो आपकी मर्जी है, लेकिन बनाया मैंने है। तो ये फंक्शन भी वैसे ही करेगा जैसे मैं कहूंगा, ये ऑन वहीं से होगा जहां से मैं बताऊंगा, ये बटन ऑन का है, ये ऑफ का है, ये वॉल्यूम हाई है, ये वॉल्यूम लो है। हाँ तुमने खरीदा, अभी तेरे इख्तियार में है। और हाँ ये बात याद रखना, इसके 2 साल गारंटी है और इसके शरायत ये हैं कि जब खराब हो जाए तो कंपनी के पास आओ, कंपनी के एक्सपर्ट्स को दिखाओ। लोकल एक्सपर्ट को दिखाया तो गारंटी फेल है। तो अक्ल तस्लीम करती है, आप भी बोलोगे ठीक है, आप बात तो बड़ी लॉजिकल करें क्योंकि आपने बनाया मोबाइल, मैंने तो नहीं बनाया, इसकी प्रोग्रामिंग आपने की, इसका पूरा हार्डवेयर सिस्टम आपने बनाया, लिहाजा आप ही मुझे बताओगे कि ये चलेगा कैसे, बचेगा कैसे, गारंटी इसकी कैसे रहेगी। तो ए जवान मुझे ये बता, जब छोटा सा मोबाइल कोई कंपनी बनाती है तो गाइड बुक देती है, इतना बड़ा सिस्टम जो खुदा ने बनाया क्या उसने तुझे विदाउट गाइड बुक छोड़ा होगा? शैतान है लेकिन अगर लॉजिक है तो दलील के साथ आदमी आगे बढ़ता रहे, क्योंकि यह वाहिद ताकत है जिसकी वजह से तू इंसान है। तो जब एक छोटी सी कंपनी एक छोटा सा सिस्टम बनाती है, अगर उसमें एक सॉफ्टवेयर डालती है, एक सिस्टम डालती है, आपके अंदर भी एक सिस्टम है जो अल्लाह ने फिट किया हुआ है, मोहब्बत, गजब, गुस्सा, नफरत, शहवत, भूख, प्यास, ये पूरे सिस्टम अल्लाह ने डाले हुए हैं, ऑटोमेटिकली काम करते हैं। जैसे भूख लगती है सिग्नल आता है, बॉडी खाने को डिमांड करती है कि मुझे खाना चाहिए, पूरा सिस्टम है। गुस्सा आता है, जोक सुनते हो, हंसते हो, किसने बोला इसको हंसे, ये जो आपकी बॉडी के जितने रही है, पूरा एक सॉफ्टवेयर खुदा ने बिठाया हुआ है, वो काम कर रहा है। तो एक छोटा सा मोबाइल उसके लिए भी गाइड बुक कंपनी देती है, तो कैसे मुमकिन है इतना बड़ा सिस्टम जो पूरे कायनात के सिस्टमों को चलाए, जो मोबाइल बनाए, जो कंप्यूटर बनाए, जो जहाज बनाए, ये सिस्टम विदाउट एनी गाइड बुक इम्पॉसिबल है। तो पर मैं अल्लाह ने तुझे गाइड बुक दी जिसका नाम है कुरान। ये गाइड बुक बताएगी इन आंखों को कैसे चलाना है, इन कानों में कौन सी आवाज डालनी है, इस जबान से कौन से बोल बोलने हैं, इन कदमों से, इन पांवों से कौन सी एक्टिविटीज और कौन सी एक्सरसाइज करो ताकि ये जिस्म फिट रहे, कि तुम्हारी दुनिया भी आबाद रहे, तुम्हारी आखिरत भी आबाद रहे।
आज 99% कह सकता हूं लोग जो मर रहे हैं पल्ला के सिस्टम को फॉलो न करते हुए मर रहे हैं। हमारी अक्सर बात जो हो रही है वो मुअल्लक मौत है, हतमी मौत नहीं है। कई मौतें मुअल्लक होती हैं, इंसान सदका नहीं देता, सफर में निकलता है, एक्सीडेंट में मर जाता है, खाने में एहतियात और ख्याल नहीं करता, शुगर हो जाती है, बीपी हाई हो जाता है। लेकिन अगर जिंदगी वो हो जो अल्लाह ने और अल्लाह के सिस्टम और गाइड बुक ने बताई, जिसमें हलाल हराम मुस्तहब मकरूह मुबाह ये पांच चीजें अगर इंसान फॉलो करे। 1400 साल पहले अल्लाह ने जब वुजू की तरतीब बताई तो वाजिब की तरतीब अलग थी, मुस्तहब में कुछ ऐड चीज़ें की गई कि मसलन कुल्ली करो, नाक में पानी डालो, सिर्फ डालो नहीं इस पानी को ऊपर खींचो। और आज साइंस क्या कहती है, सारे वायरसेस कहाँ जाके बैठ जाते हैं ऊपर, जिन्होंने कोविड का टेस्ट लिया उनको पता है सारे वायरस। अल्लाह जानता था कि जब ठंडा पानी ऊपर जाएगा तो सारे वायरसेस को खींच के नीचे ले आएगा। तो अगर कोई मास्क वास्क भी ना पहने, अगर दिन में ये कहूँ 24 घंटा दाएमुल वुजू रहे, घर में सैनिटाइजर की जगह पे तो वुजू खाना बना दे, हर 5 मिनट में सैनिटाइजर, भाई इससे अच्छा है तो वुजू कर ले। बेहतरीन वायरस को मारने का अगर कोई मादा है वो पानी है, पानी से हर वायरस मर जाता है। अगर दिन में 5 मरतबा 5 टाइम नमाज है तो मतलब लॉजिकली 5 टाइम दिन में वुजू करना है। अब ये और बात है, शियों ने नमाज मिला के पढ़ी तो वुजू एक ही हो जाता है, लेकिन तरतीब वही रखो, 5 वुजू होने चाहिए आपके दिन में, कम से कम 5 वुजू, मैक्सिमम जितने वुजू करने चाहो करो। तो अगर वुजू करे तो सारे वायरसेस मुंह में होगा, क्योंकि मुंह में होता है या नाक में होता है, दोनों में वायरस मर जाएगा, यानी दुनिया भी आबाद आखिरत भी आबाद हो जाएगी। क्यों? क्योंकि हम फुल इस गाइड बुक को फॉलो नहीं कर रहे। ओला फरमाते सुफरे में बैठो, अभी 2 लुकमों की जगह खाना छोड़ दो। साइंस ने आज जाके साबित किया कि इंसान का पेट भर जाता है, लेकिन वो पेट भरने का जो मैसेज है वो डिले आता है। इसकी मैं दलील ये देता हूँ, आप सुफरे पे खाना खा रहे हो, अभी दिल कर रहा है खाना खाऊं, घर की घंटी बजी, आप उठ के गए, घंटी दरवाज़ा खोला और वापस सुफरे पर आए, अब देखा पेट भर गया है। 5 मिनट का भी वक्फा आता है, पेट भर जाता है। मासूम फरमाते चबा चबा के खाया करो, लेकिन हमारा एक लुकमा जाता नहीं, पीछे से दूसरे को धक्का देते हैं। ये तरतीब इस्लाम की तरतीब नहीं थी। 1 ग्लास ऑफ वाटर है, उसके 7 अहकाम है सिर्फ पानी पीने के। रात को सो तो पानी को ढाक के रखा करो, जो बर्तन टूटा हुआ हो जिसमें चीर हो उस बर्तन में पानी न पिया करो। आज खुद बताते साइंस उसमें बैक्टीरिया चले जाते हैं। और पानी पियो तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के पिया करो। और खुद एक जापान का साइंसदान, उसने कहा कि हमने इस पे जूम करके देखा, अंदर जितने बैक्टीरिया हैं पानी के अंदर उनकी शक्लें बिगड़ी हुई थी, लेकिन जब हमने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा उनकी शक्लें फूल की तरह हो गई। अब जब ये पानी पेट में जाता है इंसान के सारे सेल्स को क्या करता है, फायदा देता है। इस्लाम ने कहा कम से कम हफ्ते में 1 रोजा, नहीं तो 15 दिन में 1 रोजा, नहीं तो 1 महीने में 1 रोजा। ये रोजा क्या करता है, ये तुम्हारे सेल्फ कंट्रोल को बढ़ाता है। मल्टीपल इसके फायदे हैं। पहला फायदा ये सेल्फ कंट्रोल को बढ़ाता है, जिसको अक्ल कहते हैं, ये तुम्हारी अक्ल की ब्रेक को मजबूत करता है कि हर खाना देखकर बैठ ना जाओ। अपने वजूद पे कंट्रोल, स्पेस पे भी आता हूं, अपने वजूद पे कंट्रोल करो, गोया खुदा तुम्हारे ब्रेक ऑयल को रोजे के जरिए से मजबूत करना चाह रहा है। कम से कम हफ्ते में साइंस ने साबित किया कि कैंसर का बदतरीन दुश्मन रोजा है। तो वो कैसे, कि जब इंसान को भूख लगती है तो अंदर बॉडी में सेल्स हैं जिनको खाना चाहिए, विटामिन्स चाहिए, मुख्तलिफ चीजें, आप जो खाते हो वो उसको खाते हैं, फिर उस बॉडी सेल्स आपके बढ़ते रहते हैं। कि जब इंसान भूख में होता है तो ये जो बॉडी सेल्स हैं इनको भूख लगती, कुछ तो इनको खाना है, लेकिन जब पेट में खाना नहीं जाता तो ये कैंसर सेल्स को खाना शुरू कर देते हैं। तो वंस अ वीक जब आप रोजा रखते हो तो आपके सारे कैंसर सेल्स को ये बॉडी के सेल्स क्या कर देते हैं, खा लेते हैं, उस बंदे को बीमारी नहीं होती। तो ये उम्रें जो हमारी घट रही हैं, अच्छा आप सवाल ही कम, साइंस पे बिलीव करें या दीन पे? हाँ, अगर साइंस दीन से टकरा नहीं रही तो सही है, लेकिन अगर दीन से टक्कर में आ जाए, मसला मशहूर है कि मोमिन का झूठा पीना मुस्तहब है, लेकिन साइंसदान कहते हैं नहीं भाई, इसने हाथ डाला है, इसने पानी पिया, जाहिर है इसका थोड़ा बहुत मुंह का पानी उस पानी में गया, और उसको फिर चेक करते हैं तो उसमें बैक्टीरिया होता है, कहते हैं नहीं इसका झूठा नहीं पियो। एक नई रिसर्च आई है,
उसने कहा कि हाँ इसमें बैक्टीरिया है, लेकिन ये इतना लो लेवल का बैक्टीरिया है, ये इंसान की बॉडी को नुकसान नहीं देता। का ये जब इसकी बॉडी में जाता है ये वैक्सीनेशन का काम करता है। अच्छा, ये आपके बच्चों को जो टीके लगते हैं ये क्या हैं? टीबी के टीके, यरकान के टीके, पोलियो के टीके, ये क्या हैं? ये एक लो लेवल का वायरस है। वैक्सीन किसे कहते हैं? वैक्सीन मतलब अभी जो कोरोना का वैक्सीन आएगा वो मत लगाइएगा। तो ये जो वैक्सीन है इसमें लो लेवल का कोरोना है, यानी मरा हुआ कोरोना। अब जब ये आपकी बॉडी में जाएगा तो आपकी बॉडी इससे फाइट करेगी, वो समझ जाएगी कि कोरोना को मारना कैसे। अब जब हाई लेवल का कोरोना बॉडी में जाएगा तो आपके सेल पहले से उसको जानते हैं, तो उसको अटैक करके मार देंगे, तो एक लो लेवल का सेल बनाते हैं। इसी तरह जब मोमिन मोमिन का झूठा पीता है, अब जाहिर उस झूठे में वो वायरसेस तो हैं लेकिन बहुत लो लेवल के बैक्टीरिया हैं। अब जब ये आपके बॉडी में जाते हैं तो आपकी बॉडी में वैक्सीनेशन का काम करते हैं, कल कोई मजबूत वायरस आएगा तो वो उस वायरस को मार देगा। तभी फरमाया मोमिन के झूठे में क्या है? शफा है। वो चीजें जो इस्लाम ने, अल्लाह इंसान की बॉडी को बेहतर समझता है क्योंकि वो बॉडी का क्रिएटर है। दुनिया के इल्म में खता हो सकती है लेकिन इल्म में वही परवरदिगार आलम में खता का इम्कान ही नहीं है। तभी फरमाया अपनी उकूल को मजबूत करो अक्ल इलाही से। अक्ल इलाही क्या? अक्ल वही परवरदिगार आलम। ये वही खुदा का इल्म इस अक्ल को मजबूत करता है। तो जब दुनिया की कंपनी छोटा सा मोबाइल बनाती है, गाइड बुक देती है, अल्लाह ने भी कुरान की सूरत में एक गाइड बुक दी। लेकिन जब ये कंपनी गाइड बुक बनाती है तो ये इंग्लिश में होती है, न किसी और लैंग्वेज में। हो सकता है कोई अनपढ़ हो, कहे कि मुझे गाइड बुक समझ में नहीं आ रही, तो कंपनी कहती है घबराने की जरूरत नहीं, हमने नीचे से हेल्पलाइन भी दी हुई है। हेल्पलाइन मिलाना, हेल्पलाइन सेंटर को कॉल करना और उससे कहना कि आपकी गाइडेंस जो है मुझे समझ में नहीं आ रही, किसी और से मत पूछना, कंपनी को फोन करना। क्यों? क्योंकि उसने बनाया है इस बॉडी को, वो अपने हेल्पर रखेगी, उनको सही से गाइड करेगी, वो तुझे बताएंगे कि ये गाइड बुक कहना क्या चाहती है। तो क्या हो सकता है कि खुदा ने गाइड बुक दी हो पर हेल्पलाइन न रखी हो? भाई मैं सीधी दलील दे रहा हूं, कुरान कहता है युज़िल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा, यही कुरान है। इससे कई लोग गुमराह भी होते हैं, कई लोग हिदायत मिलती है, क्योंकि लिखी किताब खुदा ने, सुनाई हमें मोहम्मद ने। और हम किताब अगर समझना चाहते हैं तो हम किससे पूछेंगे? मुफ्ती से, मौलवी से जाओगे तो 10-10 मफाहिम निकल आएंगे। तो मैंने कहा खुदा ने बगैर हेल्पलाइन के नहीं छोड़ा, हमें गाइड बुक भी दी है और 14 हेल्पलाइनें भी अता की हैं। समझ नहीं आता मेरी कंपनी के जो हेल्पर और हेल्पलाइन है उनको कॉल करो। तो किसी जवान ने अच्छा सवाल किया, मौलाना गाइड बुक? मैंने कहा है का हेल्पलाइन? मैंने कहा है का मौलाना, फिर इतने फिरके क्यों मुसलमानों में? कोई शिया, कोई सुन्नी, कोई बरेलवी, कोई हनफी, कोई पता नहीं क्या, कोई क्या, इतने फिरके क्यों हैं? जब गाइड बुक भी है, हेल्पलाइन भी है, फिर तो सबको सही डायरेक्शन पर जाना चाहिए था। मैंने कहा आप बात सही कर रहे हो, लेकिन इशू यह है कि ये रॉन्ग नंबर मिला रहे हैं। अगर सही नंबर मिलाते का मौलाना वो कैसे? मैंने कहा मसलन आपका नंबर है 0300, 12 डिजिट या 14 डिजिट जो भी है, 0300, अगर मैं एक नंबर को यहां से वहां कर दूं, एक नंबर, कहते ना क्या फर्क क्या है, अली को पहला मानो या चौथा मानो। अगर मैं एक इवन सिंगल नंबर जो आपका नंबर है, किसी बड़ी शख्सियत का भी नहीं है, एक आम से इंसान, किसी प्लम्बर, किसी पता नहीं किसका नंबर हो, अगर एक नंबर यहां से यहां कर दूं तो तुझे प्लम्बर नहीं मिलेगा, तुम दीन में इधर से उधर करोगे, तुझे हिदायत कैसे मिलेगी? इतनी हसासियत है दीन में।
मोबाइल है सैमसंग का नंबर मिला रहे हो ओप्पो का, गाइडेंस तुम्हें नहीं मिलेगी। एक और लॉजिकल दलील हूं ताकि समझ आ जाए क्यों इसी कुरान से कई लोग गुमराह हो रहे हैं। कुफर के फतवे, ये गर्दनों का काटना, मुसलमानों का एक दूसरे को चीरना और फाड़ना, ये सारे कुरान पढ़ के कर रहे हैं। इस्तिदलाल कुरान का आता है। टीवी पर दोनों मुफ्ती बैठे होते हैं, ये भी कुरान पढ़ रहा था वो भी कुरान, वो सादा सा बंदा परेशान हो जाता है। ये फतवे तौरात और इंजील और बाइबल और यजुर्वेद और अथर्वेद से तो नहीं निकल रहे, ये कुरान से निकल रहे हैं। कत्ल हुसैन का फतवा भी तो कुरान से निकला था। हाँ, सारी चीजें कुरान से निकाल रहे हैं। क्यों? अगर इंसान को अक्ल हो, समझ आए, किताब खुदा की पढ़ी मोहम्मद ने, एक सिंपल सी एक घंटे की मजलिस में पढ़ूं और अगर आपको मेरी कोई बात समझ में ना आए तो आप किससे पूछोगे? अक्लमंद इंसान आएगा मुझसे पूछेगा कि मौलाना ये जो जुमला आपने कहा, मैं कहूंगा मुझसे क्यों पूछ रहे हो, लोगों से पूछो। कहेंगे नहीं मौलाना पढ़ी आपने है, सुनाई आपने है, तो आप बेहतर अपना मफहूम हमें समझा सकते हो कि आप कहना क्या चाहते हो। और अगर इसके बरअक्स हो, यानी आप मुझसे ना पूछो, मजमे में बैठे हो लोगों से पूछो, तो 10 तफसीरें निकल आए, झगड़ा हो जाए। वो कहने मौलाना ये कह रहे थे, नहीं मौलाना ये, वो कहने मौलाना वो कह रहे थे। तो एक आम सा मौलाना कोई बात कर दे तो यहां 10 गुरु बन जाएं। इसकी जिंदा दलील यह है कि नबी ने फरमाया, मन कुंत मौला हु फहाजा अली मौला, जिसका मैं मौला उसका अली मौला। अब इस लफ्ज मौला को शिया भी मान रहा है, लफ्ज मौला को सुन्नी भी मान रहा है, इस एक ही हदीस को सुनकर कोई शिया बन रहा है, कहता है मौला से मुराद इमाम है, इसी एक ही हदीस को पढ़ के कोई सुन्नी कह रहा है कि नहीं इससे मुराद दोस्त है। इशू क्या था? मौला कहा था नबी ने, अगर मैं मजलिस पढ़ूं तो मेरी बात का मुझसे पूछो कि मेरा मतलब क्या है। नबी ने अली को मौला कहा था, ये मौला का मफहूम मुल्ला से पूछने लगे। भाई आप मुफ्ती से क्यों पूछ रहे हो मौला का मफहूम क्या है, ये क्या बताएंगे? तुम नबी से पूछो नबी के जहन में क्या था कि मौला की मुराद क्या है। अगर सही रेफरेंस की तरफ इंसान जाए कि नबी क्या कहकर गए थे, कि किससे पूछना, इस बात से मेरा क्या मतलब है, तो इंसान सही जगह पे पहुंच जाता। तो इंसान को सोचना चाहिए कि जो इंफॉर्मेशन मैं अपने जहन में डाल रहा हूं, इस दिमाग पर और अपने ब्रेन पे जुल्म न करूं, ये जुल्म अजीम है। जिस तरह अगर जिस्म में जिस्म को खाने की जरूरत है, आप गोश्त खाओ, मुर्गी खाओ, जो भी खाओगे जिस्म खा लेगा, हजम भी कर लेगा, लेकिन उसके जो आफ्टर रिएक्शन होंगे, गंदी चीज खाओगे जिस्म बीमार होगा, अच्छी चीज खाओगे जिस्म तनुमन होगा, इसी तरह जो इंफॉर्मेशन जहन में डाल रहे हो वो भी प्योर इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। तुझे कतअन इजाजत नहीं है, क्यों कहा कि ये हराम है, देखो नहीं, क्यों खुदा कह रहे हराम है? क्योंकि वो तुम्हारे ब्रेन के लिए नुकसानदेह है, उसके इफेक्ट्स तुम्हारी बॉडी और रूह पे बुरे पड़ेंगे। ये चीज न देखो हराम है, ये चीज न सुनो हराम है। क्यों कहा? एक अच्छी खुशबू मुस्तहब है सूंघना, बुरी खुशबू गंदी या बदबू आती है, नाक को बंद कर दिया करो। ये सारी चीजें तुम्हारे ब्रेन को नुकसान देती हैं। खुशबू से मेमोरी स्ट्रांग होती है। जो लोग डिप्रेशन का शिकार हैं, अगर रात को अतरे गुले मोहम्मदी रोज की खुशबू लगा के अपने तकिए पे सामने सोएं, उसकी खुशबू सेंट वाली नहीं, जो अतर वाली है उसका, तो उसकी तासीर गर्म है। जब आप रात को सांस लेते हैं वो खुशबू आपके ब्रेन में जाती है, तो जितनी डिप्रेशन और चीजें वो सारी दिमाग से निकल जाती है। क्यों कहा गंदगियों में न रहो, खुशबू में रहो? इसके एक बॉडी पे असरात हैं, दूसरा जब इंसान खुशबू लगता है तो शयातीन गैबात गंदी मखलूक इंसान के करीब नहीं आती, लेकिन जब वजूद में बदबू होती है तो वो सारी मखलूकात आपके करीब आ जाती है। क्यों? शयातीन गंदगी में बैठते हैं, मलाइक खुशबुओं में बैठते हैं। तो वजूद साफ सुथरा खुशबू वाला होगा, उसमें नूरानियत होगी, उसमें इलाही वजूद आकर बैठ जाएगा। इस तरह नहीं है जो अल्लाह ने बताए सारे अहकाम, ताकि इंसान अपने वजूद को उस तरह पाले। जब जिस्म की इतनी अहमियत है, मैं जिस्म की तरबियत के लिए अगर दिल का मरीज हूँ, शुगर का मरीज हूँ, मौलाना किस डॉक्टर को दिखाऊँ जो सबसे प्रोफेशनल उसके पास? मैं जिस्म के लिए इवन 1% रिस्क नहीं लेता।
इतनी मोहब्बत है इस जिस्म से, अच्छा डॉक्टर हो, कहीं आँख का गलत ऑपरेशन ना कर दे, कहीं दिल का गलत ऑपरेशन ना कर दे, पैसा होगा बेस्ट हॉस्पिटल में जाऊंगा और पैसा होगा फौरन चला जाऊंगा, क्योंकि जिस्म की कीमत को मैं जानता हूं, मटीरियलिस्ट मेरा वजूद है। लेकिन जो रूह अल्लाह ने तुझे अता की इतनी सस्ती कि मैंने हर एरे गैरे को अपना इमाम मान लिया, इसकी तरबियत के लिए मैं किसको चुन रहा हूं। तो मैंने कहा था अगर आंख खराब हो जाए तो मैं किसी ऐसे डॉक्टर के पास ले जाऊं जो खुद अंधा हो, सर पे बाल नहीं और किसी बाल लगवाने के लिए ऐसे डॉक्टर के पास ले जाऊं जो खुद गंजा हो, कहोगे ये मेरे बाल क्या लगाएगा जिसने अपना इलाज नहीं किया, इतनी अकल तो है ना। तो रूह की बीमारी है बोक्स, रूह की बीमारी है कुफर, रूह की बीमारी है शर्क, रूह की बीमारी है बुत परस्ती, रूह की बीमारी है शराब का पीना। तो ये बताओ जब रूह का इलाज करना है तो तुम किसी ऐसे डॉक्टर के पास क्यों जाते हो जो खुद बुत परस रहा हो। किसी ऐसे डॉक्टर को तलाश करो जिसने जिंदगी में किसी बुत के सामने सर न झुकाया। दलील में देता हूं इकरार तेरा वजूद करेगा, हर सहाबी के सामने रजी अल्लाह लगता, अली के सामने करम अल्लाह वजहू लगता। जब पूछा अली को करम अल्लाह का, सब के सर बुतों के सामने झुके थे, ये वाहिद सर है जिसने कभी बुतों को सजदा नहीं किया। इससे बड़ी लॉजिक होगी, अपने बच्चे की किसी स्कूल में ट्यूशन करवानी है तो अच्छा टीचर, अच्छा स्कूल, और दीन का मामला किसी के हवाले करना हो तो उसमें तुझे परवाह नहीं, उसमें इल्म कितना है। और फख्र इस बात पे करो कि अली से मशवरे लिए जाते थे, जब अली इतने ही आलिम थे तो डायरेक्ट अली को बिठा लेते। हाँ, अक्ल की बात है, अगर इंसान अपने फैसले अक्ल से करता तो कभी इंसान गुमराही के दरवाजे पे न जाता। तो प्योर इल्म, प्योर इंफॉर्मेशन। अच्छा मैं इंफॉर्मेशन किससे लूं? अभी लास्ट स्टेज है, समझ गया कि मेरा ब्रेन अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है, इसमें मुझे प्योर इंफॉर्मेशन डालनी है। प्योर इंफॉर्मेशन किससे लूं? अगर मुझसे लोगे मुझ में भी खता का इम्कान है। दुनिया का बेहतरीन साइंसदान भी हो आप कहोगे नहीं उसमें खता का इम्कान है। प्योर इंफॉर्मेशन जिससे मेरे जिस्म और मेरे रूह को फायदा हो वो है इल्म वही परवरदिगार आज़म, खुदावंदी इल्म। मसलन कुरान प्योर इंफॉर्मेशन, कोई इंसान नहीं कह सकता कि कुरान में खता का इम्कान है। नबी की हदीस प्योर इंफॉर्मेशन है, कोई नहीं कह सकता कि नबी के इल्म में खता और वहम का इम्कान है। इन हुवा इल्ला वहयुन युहा, क्योंकि उसका इल्म भी वही खुदा से मुत्तसिल है। यहां तक तो बात क्लियर है। अब मुझे अगर इंफॉर्मेशन लेनी है तो किससे लेनी है? क्योंकि वास्ते फैज़े इलाही अगर कोई जमीन पर आए तो वजूद मुस्तफा है, वजूद रसूल है, जो मुझे ऐसी इंफॉर्मेशन दे सकता है जिसमें जर्रा बराबर शक और खता का इम्कान नहीं है, जो इलाही इंफॉर्मेशन का मादन है, जो इलाही डेटा का सबसे बड़ा डेटाबेस है, जिसके वजूद से मैं कोई चीज डाउनलोड कर सकता हूं और अपने कंप्यूटर में अपलोड कर सकता हूं, यानी सारे सॉफ्टवेयर वहां से उतारूं और अपने ब्रेन में इंस्टॉल करता जाऊं। भाई एक छोटा सा विंडो भी है ना, तो आप किससे लोगे? अगर विंडो मार्केट से लोगे क्रैक शुदा बना बना तो उसमें वायरसेस भी होंगे, जल्दी एक्सपायर हो जाएगा। लेकिन अगर विंडो माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट से डाउनलोड करूं, कुछ पैसे तो देने पड़ते हैं लेकिन वो प्योर होता है, वो ऑटोमेटिकली अपडेट भी होगा, कोई खराबी हो जाएगी वहां से फिर आपको मैनेज भी किया जाएगा। तो प्योर इल्म अगर मुझे कहीं से मिल सकता है वो ज़ात मुस्तफ़ा से है, उसी की ज़ात है जहाँ से इल्म मिल सकता है। लेकिन एक लॉजिकल बात है, नबी कितने साल रहेंगे? 60 years, 70 years, 80 years, कितने भी साल इस दुनिया में रहें, लेकिन नबी के जाने के बाद वो इन्फॉर्मेशन मुझे कहाँ से मिलेगी? क्योंकि जितने भी बाकियात थे नबी के बाद, वो असहाब की सूरत में हों या अहले बैत की सूरत में हों, मुसलमानों से पूछा जाए कहते हैं नहीं खता का इम्कान है, उनका इल्म प्योर नहीं है, उनके इल्म में खता हो सकती है। तो इतना तो मुसलमान मानते हैं एक ही वजूद है जिसका इल्म प्योर है,
जिसके पास सारा डेटा है। तो आइए रिसालत की खिदमत में जाते हैं, या रसूल अल्लाह आपके जाने के बाद अगर हम ये इंफॉर्मेशन लें और अपने ब्रेन में डालें तो किससे लें? तो नबी ने फरमाया घबराने की जरूरत नहीं, अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा। सिटी ऑफ इंफॉर्मेशन, सारा डेटा मेरे पास है, कायनात की इंफॉर्मेशन मेरे पास है, इस वजूद को कैसे चलना है, पनपना है, बढ़ना है, सब कुछ मेरे पास है। वालियुन बाबा, तमाम तरह ले सुन्नत मानते हैं, कोई मुसलमान का एक फिरका भी नहीं जो कहे कि हदीस गलत है। लेकिन वो मौला अली का जुमला, जो जाने पर उस पर अमल न करे उससे बड़ा कोई बेवकूफ नहीं है। अकलमंदी की निशानी है कि नबी जब कह कर गए दरवाजा अली है तो तुम किसी और दरवाजे पे क्यों जा रहे हो? यह सरीहन मुखालिफत है नबी, ये खिलाफ अकल है जब बता के जा रहे हैं तुझे फेक इंफॉर्मेशन में कहीं उधर उधर से। हाँ, कोई और मैकेनिक तेरी मोबाइल को बना तो देगा, लेकिन कंपनी फिर गारंटी एक्सपायर हो जाती है। तुम अली के अलावा किसी और दर पे जाओगे, इल्म तो मिल जाएगा पर जन्नत की गारंटी फिर एक्सपायर हो जाती है। यही वो दरवाजा है जहां से इल्म मिलेगा। मेरी गरज नहीं कौन दीवार बना कौन छत बना, लेकिन दर तो एक ही है जिसका नाम अली है, और जो दर से जाता है वो शरीफ होता है, जो दीवारों से जाता है वो चोर होता है। इंसान अपने जहन में प्योर इंफॉर्मेशन डालो, जो दर अली इब्ने अबी तालिब का दर है। और ताज्जुब है कि इंसान कुरान पढ़े, कभी फरमाया ना कि कुरान पढ़ते हैं लेकिन बाज़ लोगों पर कुरान लानत भेजता है। क्यों? क्योंकि ये पढ़ रहा होता है सुम्मुन बुकमुन उम्मियुन, ये खुदा के ताने हैं। कहीं पे खुदा गाली भी देता है, कहीं पे किसी को जनीम बोलता है, कहीं पे किसी को हिमार बोलता है, ये गधे हैं। अल्लाह की गाली गाली नहीं होती, वो हकीकत होती है। क्योंकि खुदा तंज नहीं करता, जो कहता है वो होता है। कसुम मुम्बुक मनोम्यम, अंधे बहरे गूंगे, खुदा ये बोल तो रहा है पर तू इसे गूंगा क्यों कह रहा है? खुदा ये देख तो रहा है पर तू इसे अंधा क्यों कह रहा है? खुदा ये सुन तो रहा है पर तू इसे बहरा क्यों कह रहा है? कहाँ सुन रहा है पर वो नहीं सुन रहा जो मैं सुनाना चाहता हूँ, देख तो रहा है पर वो नहीं देख रहा जो मैं दिखाना चाहता हूँ, बोल तो रहा है पर वो नहीं बोल रहा जो मैं बुलवाना चाहता हूँ। इसका मतलब कुरान पढ़ रहा लेकिन इस कुरान पर अमल नहीं कर रहा। बिल्कुल मैंने मिसाल दी थी, इस तरह एक डॉक्टर आपको कहे सिगरेट ना पिए नुकसान दे, और रात को जाओ देखो खुद ही डॉक्टर सिगरेट पी रहा है। तो मौला अली से बेअक्ल कहते हैं, जाहिल नहीं कहते, इल्म रखता है पर अपने इल्म पे अमल नहीं कर रहा, ये बेअक्ल है। जिसे पता हो कि ये चीज नुकसान दे पर कर रहा, अली की निगाह में वो बेअक्ल इंसान है। ऐसी बेअक्लियां हम बहुत करते हैं जिससे खतरनाक तरीन हदीस रसूल खुदा की, यानी कुछ ऐसी चीज है ना जिसमें रिवर्स का इम्कान होता है। बस इंसान ने गुनाह किए, जनाब हुर ने खताएं की होंगी, लेकिन जब रिवर्स में इमाम हुसैन के पास आए तो जन्नती बन गया। हाँ, लेकिन ये ब्रेन का जो मामला है इसमें खुदा बड़ा हसास। पांचवें इमाम मोहम्मद बाकर, फरमा इंसान जो बेवकूफ़ी वाली हरकतें करता है, यानी ऐसा काम जो अक्ल के खिलाफ हो, वो हर काम जो करता जाता है उसके हर काम के बदले में खुदा उसकी अक्ल को कम करता जाता है, कम करता जाता है। इसमें कोई रिवर्स नहीं है, यानी ऐसा नहीं कि एक दिन समझ जाए और कहे अब मैं अच्छे काम करूँगा, ना, जितनी अक्ल ज़ाइल हो चुकी है वो ज़ाइल हो गई, अब ये दर्जात उलिया पे नहीं जा सकता। तभी फरमा इसका ख्याल करो, ऐसे काम न करो जो खिलाफ अक्ल हो,
वो तुम्हारे वजूद को तबाह हो बर्बाद कर देंगे। तो फरमाया कि इल्म और प्योर इल्म तुझे मिलेगा वजूद अहले बैत से मिलेगा। ऐ इंसान, अपनी सिलेक्शन वो करो जो आकलाना सिलेक्शन हो। खुलासा, अक्ल एक पावर का नाम है। आप बड़ी आसानी से समझ सकते हैं कि मेरे वजूद में कितनी अक्ल है। सिंपल अक्ल का तर्जुमा है गिरह लगाना, किसी चीज़ को गिरह लगा देना। ऊँट के पाँवों को जब बांध देते थे उसको अक्ल कहते थे। किसी थैली से पानी बह रहा है, आपने उसको बांध दिया कि पानी न बहे, इसको कहते हैं अक्ल। अक्ल आपके वजूद में तआदुल को पैदा करता है, म्यान रवी को पैदा करता है, बैलेंस को लाता है। किस चीज़ में बैलेंस लाता है? जब आपके जज्बात बिखरे हुए होते हैं तो ये अक्ल की ताकत उन जज्बात को अपनी जगह पर लाती है। मिसाल के तौर पे बहस वसी है लेकिन छोटी मिसाल देखिए ताकि आपके जहन में, घर में जाके सोचिएगा। मसलन इंसान के वजूद में मोहब्बत है। अब ये जवान है, रोड पे बाहर निकला, शहवत भी है मोहब्बत भी है, इसने किसी हसीन खातून को देख लिया। अब क्योंकि वजूद में मोहब्बत पहले से है, शहवत भी है, इसका वजूद उस मोहब्बत की तरफ खींचेगा, उस हुस्न की तरफ खींचेगा। अब यहां पे बैलेंस करना है अक्ल को। अगर अक्लमंद होगा तो ब्रेक लगाएगा। अक्ल ब्रेक का नाम है। उसको सोचने पर मजबूर करेगी अक्ल वही इलाही से कि ये पहले देख तेरा रब इस पे राजी है कि नहीं। अगर फिलफोर, मौला फरमाते हैं हमारे शिया या हमारे चाहने वाले, एक्टिविटी तो दूर की बात है, फरमाया वो गुनाह के ख्याल को अपने जहन में मौत दे देते हैं, क्योंकि हर काम करने से पहले उसका ख्याल आता है। पानी पीने से पहले ख्याल आएगा, बाहर जाने से ख्याल आएगा, मौला हुसैन की ज्यारत जाने से पहले ख्याल आएगा। इस ख्याल को अगर तुम जगा दोगे तो ये फिर एक्टिविटी में बदलता है। लेकिन फरमाया जो अक्लमंद है वो ख्याल को वहीं पे रोक देते हैं, पहले इसको स्कैन करते हैं कि ये इलाही ख्याल से मिलता है कि नहीं, ये हुसैनी ख्याल से मिलता है कि नहीं, वहीं पे ब्रेक लगा देते हैं। फरमाया यही तो फर्क है इंसान और हैवान है। ये सारे जज्बात हैवान के अंदर हैं लेकिन उसके अंदर अक्ल नहीं है। क्यों शराब हराम है? कभी सोचा अल्लाह को शराब का दुश्मन है, यही अंगूर है उसी का जूस है उसको हराम कर दिया। सिरका हराम नहीं है, शराब हराम है। क्यों? क्योंकि शराब दुश्मन अक्ल है। जब आदमी शराब या कोई नशा करता है तो ये ब्रेक पूरा फेल हो जाता है, पूरा फेल, तमाम तर जज्बात में इंसान उड़ रहा होता है। शराबी आदमी को गुस्सा आएगा, उसको तमीज नहीं होगी, भाई है, बहन है, माँ है, बाप है, वो शराब में नशे में होता है। अब अक्ल उसको ब्रेक नहीं लगवाता कि रुक जाइए, बाप है, रुक जाइए, माँ है, रुक जाइए, आलिम है, उसे पता नहीं लगता। जब आदमी शराब पीता है, फॉर एग्जाम्पल किसी बड़ी पुल के ऊपर खड़ा हुआ है और हसीन मंजर है, उसका दिल कहेगा यहां से जंप मारूं, हवा में उड़ूं। अब क्योंकि अक्ल की ताकत ब्रेक फेल हो चुका है, अक्ल उसे नहीं पैगाम दे पाएगा, नुकसान है, जंप दोगे तो मर जाओगे, बॉडी को नुकसान है, अच्छा तो लग रहा है लेकिन ये तेरे नुकसान में है, वो जंप ही लगा देता है। मतलब कंप्लीट जो जज्बात ऑर्डर देते हैं ये करता जाता है, कोई आकिला इसका ब्रेक फेल हो जाता है। तो अक्ल उस ब्रेक का नाम है। फरमा हैवान को जब भूख लगती है वो खाने पे झपटता है, हैवान को जब शहवत आती है दाएं बाएं नहीं देखता, अपनी शहवत को पूरा कर देता है। हैवान को जब गुस्सा आता है वो चीरता है, फाड़ता है, दरिंदगी करता है। लेकिन फरमा ए इंसान, भूख तुझे भी लगती है, शहवत तेरे वजूद में भी है, गुस्सा तुझे भी आता है, लेकिन तेरे वजूद में और हैवान के वजूद में फर्क है। जब तुझे भूख लगे खाना खा ले, खाने खाने से मना नहीं करता। ये सारी चीजें मैंने तुम्हारे लिए बनाई है लेकिन मैंने तुझे साहिब अक्ल बनाया है। जब खाना खाना चाहो तो देख कर खाओ, अपना खा रहे हो या गैर का खा रहे हो, देख कर खा के हलाल खा रहे हो या हराम खा रहे हो, देख कर ले के जहरा का हक ले रहे हो या अपना ले रहे हो। क्यों कहा? मेरे मुकाबल में आने वाले अक्लमंद नहीं थे, शहवत गालिब हो चुकी थी। इसी तरह जब शहवत तारी होते जवान, देख कि निगाहें हलाल की जा रही हैं या हराम की जा रही हैं,
इन निगाहों पर मेरा इमाम राजी है कि नहीं है। अगर ये ब्रेक मजबूत है ना, इंसान वक्त पे खुद को रोक ले, फरमाइए कायनात का अक्लमंद तरीन इंसान है, अब ये दो रकत नमाज इसकी दो रकत नहीं है, इसी दो रकत पे जन्नत वाजिब हो जाती है। खुदा कसरत जिक्र को नहीं देखता, क्वांटिटी को नहीं देखता, वो क्वालिटी को देखता है। आकिलाना नमाज, आरिफाना नमाज, यकीन परवरदिगार आला। हम में से अक्सरियत आलत शक में जी रहे हैं। वल्ला अगर लोगों को कयामत पे यकीन होता, क्या गुनाह करते? अबदन कोई गुनाह ना करता। मेरे गुनाह करने की वजह ये, मैं ड्यूल माइंडेड हो गया हूँ, पता नहीं कब रहे भी कि नहीं, कयामत है भी कि नहीं, मौलवियों की बातें हैं। लेकिन अगर यकीन हो इंसान को, क्यों मैं मौजज़े सुन के, कहते हैं मौलाना आज का मौजज़ा सुन के बस मौला के इश्क में ताजगी आ गई। मैंने क्या तुझे पहले यकीन नहीं था कल ही कर सकते हैं, अभी ताजगी आ गई है? क्यों? क्योंकि मेरा ईमान कमज़ोर है, जब मौजज़े सुनता हूँ तो ईमान थोड़ा मजबूत हो जाता है। यानी मैं मौजज़ा देखने के बाद अली के इश्क में ताजगी आती है, और वो मौला अली जो ये फरमाए कि खुदाया तू सारे गैब के पर्दे भी हटा दे, अली के यकीन में इजाफा नहीं होगा। उस यकीन की मंजिल पे थे। क्यों फरमाए? वाहबुद रब्बक हत्ता यातियकल यकीन, इतनी आकिलाना इबादत कर ताकि तेरा यकीन मंजिल पर पहुंच जाए। तो अगर इंसान इस यकीन कामिल पर हो, ला खौफ़ अलैहिम वला हुम यहज़नून की मंजिल पर आ जाता है। फिर खौफ नहीं, फिर डर नहीं, फिर हुज़्न कैसा? मोहब्बत हुसैन से भी है, गम हुसैन में भी रोता है, लेकिन मोहब्बत अपनी गाड़ी से भी है। कोई शीशा चोरी करके चला जाए, कोई नई गाड़ी को स्क्रैच कर जाए, ये गमगीन हो जाता है। मिली जुली मोहब्बतें हैं, आकिलाना मोहब्बत नहीं है। जिस दुनिया को फना है, उसके फना होने से तू गमगीन क्यों होता है? तुझे गम होना चाहिए तब जब तू गुनाह करे, तुझे गम होना चाहिए तब जब तू अहले बैत की नाफरमानी करे। ये बात काबिल गम है क्योंकि तुम्हारी आखिरत को तबाह करेगी। क्योंकि दुनिया में जो कुछ चला जाए, सारे अमीर लोग देखो ब्लड प्रेशर के मरीज हैं। क्यों? बिजनेस में कभी अप एंड डाउन होता है, कभी बीपी हाई, कभी ब्लड प्रेशर का मरीज, अटैक आ जाते हैं लोगों को, 10 मिलियन का नुकसान हो, अटैक आ गया बंदे खुदा को, क्योंकि इसने जिंदगी में इस माल दुनिया से दिल जोड़ा हुआ था। और अजीब मंजिल करबला है, सब कुछ लुटने के बाद भी सैयदा ज़ैनब कहती है मां रहे तो इल्ला जलीला। ये यकीन परवरदिगार आलम इस कायनात का पत्ता उसकी मर्जी के बगैर हिल नहीं सकता। तू अपने ट्रैक पर चल, और जो कुछ तेरे साथ होता है वो रब की मर्जी है, उसकी वजह से तू राजी हो जा। और फरमाया ये बीमारियाँ, ये सब कुछ पढ़ो यार दुआए कुमैल, अल्लाहुम्मा अग़फिर लि ज़ुनूबल्लती तुंज़िलुल बला। हम न वली हैं न इबादुस सालिहीन हैं कि ये कहें कि हमारे ऊपर जो बलाएँ आती हैं हमारे लिए इम्तहान है। कतअन ऐसा नहीं है, हम उस मंजिल तक अभी पहुँच ही नहीं पाए। हमारी ज़िंदगियों में जितनी मुसीबतें आलाम और बलाएँ आती हैं, बीमारियाँ आती हैं, वो हमारे गुनाहों की वजह से। ये यकीन जान लीजिए, छोटी से छोटी बीमारी जो आपको लगती है आपके गुनाह की वजह से। अगर वो बीमारी हफ्ते से ज्यादा बढ़ जाए तो वो गुनाह है। हो ही नहीं सकता कोई मोमिन और कोरोना में मुब्तला हो जाए। गुनाह किया है तभी बीमारी लगती है। जो दाइम अल वुजू रहे, जो इताअत अहले बैत में रहे, बीमारी नहीं लग सकती। जिस महफिल में जिक्र अहले बैत हो, मासूम सही सनद हदीस है, उस महफिल में खुदा बला नाजिल करता ही नहीं है। कतअन खुदा बला नाजिल नहीं करता। अल्लाहुम्मा अग़फिर लि ज़ुनूबल्लती तुंज़िलुल बला तुंज़िलुन निक़म, बलाएँ बदबख्तियाँ तुग़य्यिरुन निअम, नेमतें आती हैं लेकिन मेरे गुनाहों की वजह से वापस चली जाती हैं। ये हफ्ते में एक मरतबा क्यों कहा दुआए कुमैल पढ़ो? ताकि अगर गुनाह किए भी हैं अल्लाह माफ़ कर दे, और वो बीमारियाँ घर से, ये फिल्टर है दुआ कुमैल, फिल्टर है। कम अज़ कम दिन में एक तस्बीह अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी व तूब इलैह पढ़ा करो, दिन में 5 टाइम वज़ू किया करो, हालत वज़ू में रहा करो, कभी कोई बीमारी नहीं लग सकती आपको।
ذکر لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, ہر صبح کی نماز کے بعد کیا معصوم فرماتے ہیں, تو حصار پروردگار عالم میں آ جاتا ہے. ہاں دنیا کی بلائیں تیرے قریب نہیں آ سکتی جب تو خود کو حصار ذکر خدا میں ڈال دیتا ہے. اپنی زبانوں کو فضولیات سے بچا اور 24 گھنٹہ ہاتھ میں ایک تسبیح ہو. فذکر انما انت مذکر. انسان گمراہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ تذکر اس کو نہیں ملتا. یہ تذکر بہت ضروری ہے. تسبیح کا ہاتھ میں رکھنا مستحب کیوں؟ جب تسبیح دیکھو گے تو ذکر یاد آئے گا. یہ ذکر, یہ تذکر ہے. جب ہاتھ میں تسبیح ہوتی ہے ذکر خدا یاد آتا ہے. زبان پر اللہم صلی علی محمد, کم از کم دن میں 70 مرتبہ استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ پڑھا کرو, پھر دیکھو کہ گھروں سے بیماریاں بھی دور ہو جاتی ہیں اور انسان کے وجود میں نعمتیں آتی ہیں. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. اور اتنی نعمت بھری ہستی یاد خدا نے ہم کو عطا کی, دنیا کا کوئی بھی ایسا انسٹیٹیوٹ نہیں, کوئی بھی نہیں. جا کے دیکھ لیجئے دنیا کے ہر کونے میں ہم گئے, لیکن کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ نہیں ہے. یعنی افریقہ کے چھوٹے سے چھوٹے گاؤں میں بھی جہاں پہ زمین سے جانا اتنا مشکل ہے, چھوٹے ہیلی کاپٹر سے ہم جاتے ہیں وہاں پہ, اور اس گاؤں میں کوئی 25-20-30 لوگ ہیں, وہاں پہ مسجد بنائی ہوئی اور ذکر جناب سے ادا کر رہے ہیں. کوئی آپ اب دنیا گھومیں گیا پریشان ہو رہے ہیں. کوئی دنیا کا ایسا انسٹیٹیوٹ نہیں ہے جہاں پہ اتنے لیکچرز ہوں جو شیعہ قوم میں ہوتے ہیں. برادران اہل سنت میں زیادہ تر عید میلاد النبی ہو جاتا ہے, ایک دو اور فنکشن ہو جاتے ہیں پر ایئر جو فنکشن ہوتے ہیں, بہت کم فنکشن ہوتے ہیں. رمضان میں ان کے لیکچرز ہوتے ہیں, عید میلاد النبی ہے چند ایسے لیکچرز. لیکن آپ کے رمضان میں لیکچرز ہوں, محرم میں لیکچرز ہوں, ایام فاطمیہ میں لیکچرز ہوں, ایام علی میں لیکچرز ہوں, امام جعفر صادق کے لیکچرز ہوں, کتنے لیکچرز ہیں آپ میں. یعنی دنیا کا واحد انسٹیٹیوٹ ہے جس میں اتنے لیکچرز ہوتے ہیں. کس کی نعمت ہے یہ؟ اس نعمت الہی محمد و آل محمد کی نعمت ہے. اتنی نعمتوں میں یقین سے آیا کرو کچھ کہ سفرے محمد و آل محمد سے لے جایا کرو. افسوس سے اس قوم نے سفرے سے صرف ماتم اور گریہ لیا. یہ بھی دو بڑی نعمتیں ہیں جو آپ کو ملی, لیکن دوسری چیزیں کیا؟ سفرہ تو بڑا ہے نا اہل بیت کا, دوسری چیزوں کو بھی لیا کرو جس کا نام عمل ہے, جس کا نام عقل ہے, جس کا نام علوم آل محمد ہے. اتنی کتابیں, 100 جلدیں, 70 جلدیں بہار کی, سارے آپ کے معصومین کے فرامین ہیں. اتنے نوبل ڈائجسٹ, اتنے ڈرامے دیکھ لیتے ہو, کم از کم یہ کتابیں گھر میں ہوں, بچوں کو پڑھاؤ, اہل بیت کے فرامین پڑھاؤ تاکہ ان کی عقول مضبوط ہو جائے. فرمایا تم ہم سے اتنی محبت نہیں کرتے جتنی ہم تم سے محبت کرتے. چھٹے امام کا زمانہ ہے, ایک شخص دوڑا دوڑایا مولا آپ کا ایک چاہنے والا ہے, اس کو حکومت والوں نے پکڑ لیا, اب لگتا اسے پھانسی لگ جائے یا اس کا گلا کاٹا جائے. کیوں؟ گناہ کیا کیا اس نے؟ قصور کیا تھا؟ کہا مولا ہمیں بھی سمجھ نہیں آئی. راستے سے جا رہا تھا اور چلتے چلتے اس کا پاؤں پھسلا, زمین پر گرا. جیسے گرا تو پہلو کے بل گرا, کمر میں چوٹ آئی, چیخا. اور اس کے بعد اس نے جناب سیدہ کے قاتل پر لعنت بھیجی. جیسے آواز سے لعنت بھیجی, وقت کے حاکم کے سپاہیوں نے سن لیا, اس کو پکڑ کے لے گئے, تم نے اس پہ لعنت بھیجی. امام نے کہا مسجد میں جمع ہو جاؤ, میں اس کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں. آغائے قراتی فرماتے کسی بھی امام کے روزے پہ جا کر 10 مرتبہ یہ جملہ کہو نا, ممکن نہیں مولا تمہاری دعا کو رد کرے گا, یقین سے کرو. کون سے جملے کا؟ بفاطمہ. امام رضا فرماتے ہیں شیو چھوٹی چھوٹی باتوں کے لیے ہمیں ہماری دادی زہرا کا واسطہ نہ دیا کر. ہر مصیبت ہم برداشت کر سکتے ہیں لیکن اپنی دادی زہرا کی مصیبت برداشت نہیں کر سکتے. مسجد میں امام جمع ہوئے, دعا کے لیے ہاتھوں کو بلند کیا, اے خدا جس نے میری دادی کے قاتل پہ لعنت بھیجی ہے تجھے میری دادی کا واسطہ, اسے آزاد کر. امام نے کہا جلدی جا کر دیکھ, میں نے دعا کی, آزاد ہو گیا ہوگا. کہ جیسے باہر کے واقعہ اسے ان لوگوں نے چھوڑ دیا. اس کو لے کر آیا امام کی خدمت میں. امام نے اسے اپنے سامنے بٹھایا, کہ یہ تو بتا جب تو گرا تھا میری دادی کے قاتل پہ کیوں لعنت بھیجی؟
मौला मैंने आप ही से सुना था कि सैयदा की पसलियां फूट गई, मौला मेरी पसली नहीं टूटी लेकिन जब पसलियों में चोट आई मौला बड़ी तकलीफ। यही सोच रहा था कि सैयदा को कितनी तकलीफ। वो बीवी जो रात को ज्यादा देर तक खड़ी होकर नमाज पढ़ती थी तो रसूल खुदा कहते थे कि सैयदा ज्यादा देर खड़ा ना हुआ करे। जिब्रील आकर कहता है कि हमें पसंद नहीं कि ये बीवी ज्यादा देर खड़ी रहे। बीवी के पांव सूज जाते थे, इतनी नमाजें पढ़ती थी। और उसी बीवी को दरबार में 4 घंटे खड़ा किया। आज का मुसलमान ये कहे ना कि हम नहीं मानते दरबार, भाई नहीं मानते ठीक है आप नहीं मानो, लेकिन ये तो मानते हो ना कि दरबार में खड़ी रही 4 घंटे, ये तो मानते हो ना जो मुबाहिला में जाके अल्लाह की गवाही दे तो मसीही भाग जाए। किसी डॉक्टर से पूछा क्या ये मुमकिन है कि किसी इंसान के बाल चंद घंटों में सफेद हो जाए, साइंस में साबित हुआ कहा मुमकिन है लेकिन उस शर्त में कि उस पर शदीद सदमा हो। किसी ने पूछा किसी आलम से का सैयदा पर वो कौन सा शदीद सदमा था कि जब दरबार से घर आई तो सर के बाल सफेद हो चुके थे। जनाब मोहसिन शहीद हुए उस वजह से, का नहीं सदमा था लेकिन शदीद नहीं था, पसलियां टूटी का नहीं, का वो कौन सा सदमा था, का जब भरे दरबार में बीवी को झुटलाया गया। नहीं पता ये मुसलमान अपने कुरान के साथ क्या करेगा जो कुरान इन्नमा युरीदुल्लाह की गवाही दे और दरबार में उसी बीवी को कहा जाए कि तुम सही नहीं बात कर रहे। मुझे नहीं पता आप अपनी माओ से कितना प्यार करते हो लेकिन बेटे अपनी माओ से बड़ा प्यार करते हो। कोई माँ को कुछ कह भी दे ना बेटा बर्दाश्त नहीं करता। मुझे नहीं पता इमाम हसन ने कैसे बर्दाश्त किया, कैसे मलऊन ने बीवी का राज का गली में रोका था, हसन के सामने उस बीवी का जो लिख कर दिया था उसी को फाड़ा था। कभी इमाम हसन का एक साहबी कहते हैं मौला जब भी मस्जिद में जाते थे लंबा रास्ता लेते थे, एक रास्ता करीब था, एक दिन मैंने कहा मौला इतना चल के जाते हैं ये रास्ता करीब है यहीं से मस्जिद में जाए, कहा मुझे भी पता है रास्ता करीब है लेकिन तुझे नहीं पता हसन क्यों नहीं जाता, कहा मौला क्यों नहीं जाते, कहा इस रास्ते में उसका घर है जिसने दरवाजे पे लात मारी थी, जब भी इसको देखता हूँ मुझे अम्मा की चीजें याद आती है, मुझे टूटी हुई पसलियां याद आती है। जलों को मदीने और करबला ले जाए और सलाम करें गुरबत ज़ैनब और गुरबत हुसैन। Thank you.
मौलानी घर में तशरीफ ला, क्या देखा खाना तैयार है, घर को किसी ने झाड़ू किया है, बच्चों के कपड़े धुले हुए है, कफिजा ये घर का काम किसने किया, कम मौला जनाब सैयदा ने किया, कफिजा तुझे नहीं मालूम बीवी बीमार है, कम मौला मैं काम करना चाहती थी लेकिन सैयदा ने कहा फिजा आखिरी बार मुझे मेरे बच्चों का खाना बनाने दो, मुझे मेरे हुसैन के कपड़े धोने दो, मुझे ज़ैनब को कंघी करने दो। मौला जल्दी जल्दी बीबी के उजरे में गए, सैयदा ऐसे काम न करे, अली का दिल दुखता है। फरमाया अली जा मैंने ख्वाब में बाबा को देखा, फरमाया जहरा तेरे दुखों के दिन खत्म हो गए। अली में कुछ वसीयतें करना चाहिए, फरमाया अली वसलनी बिल्ला कफननी बिल्ला दफननी बिल्ला, अली जब मुझे गुस्ल दो मेरी पैराहन को न उतार दो। अस्मा कहती अली ने गुस्ल के बाद पैराहन नहीं उतारे लेकिन जब कफन देना चाहा ज़ारा के बदन पे क्या ज़ख्म थे, अली की आह बुलंद हुई। कहिया अली जब कफन दो ये शीशी ले लो, इसमें मेरी नमाज तहज्जुद के आंसू है, अली ये मेरे कफन में रख लेना। अली जब मैं चली जाऊं मेरे जाने के बाद शादी कर देना, मेरे बच्चे छोटे हैं, अली उम्मुल बनीन से शादी करना। जहरा इससे शादी क्यों करूं, अली मैंने आंखों से देखा था जब मेरा हुसैन चलता है जो उसके कदमों की खाक को अपनी आंखों से लगाती है। वफ़ा उम्मुल बनी करबला के बाद ये बीबी जन्नतुल बकी जाती थी, चार कब्रें बनाती थी, कहती थी ये मेरे अब्बास की कब्र, ये मेरे जाफर की कब्र, लेकिन जब रोना चाहती थी कहती थी अब्बास मैं तुझ पे नहीं रोऊंगी, जाफर मैं तुझ पे नहीं रोऊंगी, चारों कब्रों को हटाती थी, एक कब्र हुसैन की बनाती थी, अब्बास मैं हुसैन पे रोऊंगी और तेरी माँ जिंदा है पर हुसैन की मां जिंदा है। अब जो वसीयत की अली की भी फरियाद बुलंद हुई, जुमला कहा या अली मैं थोड़ी देर की मेहमान हूं, अली अगर कोई गलती हुई हो तो जहरा को माफ कर देना, यहाँ गलती का नाम आना था, अली की फरियाद बुलंद हुई, जहरा पुरदर्दी अरे मैं अली शर्मिंदा हूँ, मेरे घर में आपने चक्कियाँ पीसी, ओ मेरे घर में आपने आग का दरवाजा।
अगर नबी की वसीयत न होते मेरे मौला ने रोती हुई आंखों से जहरा को कफन दिया, बीवी का जनाजा घर के सहन में रखा। मुझे नहीं पता रात का कौन सा वक्त था, शायद यही वक्त हो। तुम्हें रोने में पाबंदी नहीं, लेकिन इमाम ने फरमाया बच्चों आहिस्ता रो, अम्मा की वसीयत रात को दफन करना है। फिजा कहती है बच्चों ने कमीसों को दांतों में जकड़ लिया, जल्दी करो अम्मा से खुदा हाफिज करो। ज़ैनब दौड़ी माँ के सीने से लिपट गई, उम्मे कुलसुम माँ के सीने से लिपटी हुई, हसन ने माँ के कदमों को पकड़ दिया, रो कर कहने लगे कंदमीनी या अम्मा, अम्मा अपने बेटे से बात करो। लेकिन कोई जवाब नहीं आया। इमाम ने कहा हुसैन जा माँ से खुदाफिज कर दे। मौला हुसैन छोटे थे, अपने सर को घुटनों में डाला हुआ है। कल बाबा जब तक अम्मा नहीं बुलाती मैं भी नहीं जाऊंगा। बस इतना कहना था, एक मरतबा बंदे कफन खुले दोनों हाथ बाहर आए, आजा मेरे करबला के हुसैन, आजा मेरे प्यासे हुसैन। राम बपा है, बच्चे माँ के सीने से लिपट गए। जिब्राइल नाज़िल हुए, अली बच्चों को हटा, आसमां पे कोहराम बपा है। बड़े प्यार से अली ने हुसैन को सीने से लगाया। ओ मौला हुसैन आपकी किस्मत, ओ जब यतीम हुए अली ने सीने से लगाया। लेकिन मैं कुर्बान सकी किस्मत जब बाबा के सीने से लिपटी थी, एक मरतबा शिमला ने तमाचे मारे और ताजिया ने मारे। कोई करबला में हो इस बच्ची को सीने से लगा दो, तुझे सादात की यतीमी का वास्ता, तुझे मज़लूमियत हुसैन का वास्ता, हमारे मौला और आका इमाम ज़माना का ज़हूर फरमा दे। ऐ खुदा इन आँखों को इमाम ज़माना की ज़ियारत करा दे, तब तक मौत न देना जब तक अपने गुनाहों से माफ़ी नहीं कर लेते। परवरदिगारा जितने भी हमारे मरहूमीन हैं उनके दर्जात को बुलंद फरमा, मरने के बाद जनाब सैयदा की शफाअत नसीब फरमा। परवरदिगारा आप हक़ मोहम्मद व आले मोहम्मद हमारे घरों पर अपनी रहमतों को बरकतों को नाज़िल फरमा, हर तरह के शर अशरार से सबको महफूज फरमा। परवरदिगारा आप हक़ मोहम्मद व आले मोहम्मद दुश्मनान अहल बैत को नीच गुनाह फरमा। परवरदिगारा हम सबको अतबात आलिया की इजाज़त नसीब फरमा। तो मांगा नहीं मांगा अपने खजाने कुदरत से हम सबको नसीब फरमा। बानियान मजलिस के जाफरियत एक हमारे जानने वाले थे, अजीज़ दोस्त थे, उनका भी इंतकाल हो गया, उनको भी याद करें। परवरदिगार इस मजलिस का सवाब हम तमाम मरहूमीन तक पहुँचा दें। अपने मरहूमीन को सबको याद करते हुए मरतबा सूरतुल फातिहा अल्हम्दुलिल्लाह। ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم.